यूपी के धार्मिक स्थलों से जो लाउडस्पीकर हटाए गए हैं, उन लाउडस्पीकर्स को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने फरमान जारी किया है। योगी ने यूपी के सभी जिला अधिकारियों से सुनिश्चित करने को कहा है कि जो लाउडस्पीकर्स हटाए गए हैं वो दोबारा नहीं लगने चाहिए। अगर ऐसा पाया गया तो इसके लिए उस जिले के अधिकारी से ही जवाबदेही मांगी जाएगी। योगी आदित्यनाथ बुधवार को यूपी के जिले के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। इसी दौरान योगी ने यह भी कहा कि उतारे गए लाउडस्पीकर का इस्तेमाल स्कूलों में असेंबली या फिर प्रार्थना सभा के दौरान इस्तेमाल किया जा सकता है। पुलिस अधीक्षक गण इस बात को सुनिश्चित करें कि वे प्रत्येक थाने को इस बात के लिए जवाबदेह बना लें कि किसी भी धर्मस्थल से माइक की आवाज़ उसकी परमिसेस के बाहर नहीं जानी चाहिए। अपील जारी कर सकते हैं कि जो ये माइक उतरे हैं, अगर इसको हम विद्यालयों में मॉर्निंग असेंबली के लिए उपलब्ध करवा सकें, अच्छा काम होगा। स्कूल में इसका बेहतर उपयोग हो सकता है, या उन्हें लेकर के पब्लिक एड्रेस सिस्टम के रूप में जागरूकता के लिए भी अगर उसका उपयोग करना चाहेंगे तो उसके बारे में भी तय कर लें। दोबारा नहीं लगने चाहिए। अगर दोबारा कहीं भी किसी भी धर्मस्थल से आवाज़ उसके परमिसेस के बाहर निकले तो संबंधित थानाध्यक्ष को, सर्किल के डिप्टी एसपी को और जिस तहसील के अंदर आते हों वहाँ के जो सिटी मजिस्ट्रेट होंगे, सिटी है तो सिटी मजिस्ट्रेट को, या फिर वहाँ के उप जिलाधिकारी को इसके प्रति हम जवाबदेह बनाएंगे। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।